अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप लोग सब। मैं हूं हसन बिन शाहिद एंड वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूं एक बहुत इंटरेस्टिंग अनबॉक्सिंग वीडियो और बाद में हम उस डिवाइस की परफॉर्मेंस के बारे में बात करेंगे, उसकी कैमरा परफॉर्मेंस के बारे में बात करेंगे, उसकी बैटरी के बारे में बात करेंगे, एक ओवरऑल फील के बारे में बात करेंगे और प्राइस रेंज के बारे में बात। लेकिन सबसे पहले अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है, आप फर्स्ट टाइम विजिट करें मेरे चैनल को, तो प्लीज सब्सक्राइब बटन प्रेस कर दें, बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, ताकि मेरे व्लॉग्स, क्रिएटिव वीडियोस और टेक्निकल वीडियोस जो कि मैं इस चैनल पे ऑफन पोस्ट करता रहता हूँ वो आप लोगों को नोटिफाई हो सकें और आप लोग उसे देख सकें। तो इससे पहले कि आप लोग किसी और वीडियो पे चले जाएं, let's start the unboxing of the Redmi Note 8 Pro. So here it is the Redmi Note 8 Pro और ये डबल सीलिंग के साथ आता है। सबसे पहले प्लास्टिक केसिंग और नीचे ये स्ट्रिप जो कि आपकी वारंटी सील आप कह सकते हैं। ये वारंटी कार्ड है बीच में। इसको अनबॉक्स करने का एक्सपीरियंस बहुत मज़ेदार है, वेट डिस्ट्रीब्यूशन काफ़ी अच्छी है। सबसे पहले आप लोगों को मिलता है ये एक अदद बॉक्स जिसके अंदर सिम इजेक्टर टूल है और आपका सिलिकॉन केस है जो कि ट्रांसपेरेंट कलर में हमारे पास मौजूद है, बिकॉज वाइट डिवाइस है तो नज़र भी तो आनी चाहिए बीच में से। उसके बाद ये कुछ बुकलेट्स हैं और सिम इजेक्टर टूल। वाओ, ये रहा आपका खूबसूरत सा Redmi Note 8 Pro। इसकी हम चीज़ें परे फेंकेंगे और इसको निकाल के तो सबसे पहले क्या काम कर सकते हैं हम, यार स्क्रीन देखनी है, इसका प्रोटेक्टर उतार दो भाई। इसकी बैक पे आप देख सकते हैं कितनी मज़ेदार ओरा ग्लो टाइप फिनिश है। ये आप देख सकते हैं फुल बैक पे गोरिल्ला ग्लास है और साइड पे प्लास्टिक बॉडी। स्टिकर्स उतारे जाएं ताकि हम इसकी एक प्रीमियम लुक देख सकें। दिस इज़ Redmi Note 8 Pro, वेरी ब्यूटीफुल एंड एलिगेंट। लेट्स बूट इट अप और इसके बाद देखते हैं इसके बॉक्स में क्या है। एक अदर टाइप सी केबल, 18 वाट पावर्ड अडाप्टर जो कि साइज़ में बहुत ज़्यादा ह्यूमंगस नहीं है, बहुत बड़ा नहीं है। और हेयर इज़ टाइप सी केबल एंड लेट्स थ्रो इट अवे और रजिस्टर करते हैं अपने डिवाइस को। तो जैसा कि अनबॉक्सिंग में आप लोग देख चुके हैं कि बॉक्स में फ़ोन के साथ और क्या क्या एक्सेसरीज आती हैं, तो आप बात करते चलें इसके ओवरऑल डिज़ाइन के बारे में, इसके कुछ अमेजिंग फीचर्स के बारे में। सबसे पहले बात करते हैं इसके कैमरे के ऊपर। डैट इज़ अ 64 मेगापिक्सल कैमरा जो कि सैमसंग ने क्राफ्ट किया है और Xiaomi ने अपने फ़ोन के अंदर यूज़ किया है। दैट इज़ द फर्स्ट एवर फ़ोन जो कि पाकिस्तान में लॉन्च हुआ है 64 मेगापिक्सल के साथ। आप लोग जब तक ये वीडियो देख रहे होंगे तब तक प्रॉबली Realme XT जो है उसका लॉन्च भी पाकिस्तान में ऑफिशियली हो रहा होगा एंड वो भी 64 मेगापिक्सल कैमरा जो है वो इंट्रोड्यूस करवा रहे हैं हम मार्केट में। सो दैट इज़ गोइंग टू बी द फर्स्ट कंपेटिटर ऑफ दिस फ़ोन। तो वो कल जब लॉन्च होगा उसके बाद हम लोग उसके टेस्ट भी देखेंगे और देखेंगे कि वो फ़ोन किस तरह से compete कर पाता है Xiaomi के Redmi Note 8 Pro के सामने। एक अदर वाइड एंगल कैमरा, मैक्रो कैमरा और एक टाइम ऑफ फ्लाइट सेंसर जो कि आपको सेंटर में क्राफ्टेड इंजीनियर्ड कट के साथ आप लोगों को मिलते हैं, जिसमें सबसे नीचे उन्होंने अपना फिंगरप्रिंट सेंसर जो है उसे क्राफ्ट किया है जो कि मेरे हिसाब से यूजेबिलिटी में काफ़ी फास्ट है। फ्रंट फेसिंग कैमरा की बात करें तो दैट इज़ सिग्निफिकेंटली गुड और उसमें पिक्चर्स काफ़ी मुनासिब आती हैं। दैट इज़ अ बिट वाइडर, मतलब नॉर्मल सेल्फी कैमराज जो हैं वो काफ़ी करीब आपको दिखाते हैं, काफ़ी क्लोज दिखाते हैं, बट दैट इज़ अ लिटिल वाइडर। जिसमें थोड़ी सी जो चीज़ मैंने नोटिस की थी वो ये थी कि वो आपकी चिन जो है, आपकी चिन और जॉ लाइन को थोड़ा सा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से प्रेस कर देता है ताकि आप कूल लगें और बाद में आप फोटोग्राफर्स को कह सकें कि मेरे कैमरे में आपसे ज़्यादा अच्छी सेल्फी आती है, समझ आइए। मतलब इस किस्म की डिबेट आपकी जो है वो चल सकती है। सो वो पहले आप लोगों को याद रहे कि आपके कैमरे में जो सेल्फी ली जा रही है वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की वजह से आपके इतने चौड़े जबड़े को थोड़ा सा कम करके दिखा रही है। ये था जी इसका कैमरा और इसके बाद हम लोग बात करेंगे इसके डिस्प्ले के बारे में। इस प्राइस रेंज के अंदर इतना अच्छा डिस्प्ले नॉर्मली आपको देखने को नहीं मिलता, बट एक अफसोस की बात यह है कि दैट इज़ एन LCD डिस्प्ले, दैट इज़ नॉट एन एमोलेड डिस्प्ले, यानी कि इसके जो ब्लैक कलर्स हैं वो उतने डीप ब्लैक नहीं होने वाले जितने एक एमोलेड डिस्प्ले के ऊपर होते हैं। आगे आने वाले फ़ोन्स के अंदर हम लोग कंपैरिजन कर पाएंगे कि एमोलेड डिस्प्ले का अगेंस्ट इस डिस्प्ले के क्या कंपटीशन बनता है। तो अगर आप लोग ज़्यादा फिल्म्स देखते हैं, नेटफ्लिक्स देखते हैं, यूट्यूब देखते हैं, दिस फोन इज़ रियली गुड क्योंकि इसका डिस्प्ले शार्प है, उसके कलर्स बहुत मुनासिब हैं, को बहुत ज़्यादा एक्यूरेट आप नहीं कह सकते। ओवरऑल जो डिस्प्ले है वो बहुत अच्छा है। इसके बाद बात करते चलें कि इस कैमरा सिस्टम के साथ और एक इतने खूबसूरत डिस्प्ले के साथ आपको परफॉर्मेंस क्या मिलने वाली है। जी हाँ, इसमें डिफरेंट वेरिएंट आते हैं। जो वेरिएंट इस वक्त मैंने अनबॉक्स किया है वो है 6 GB ऑफ रैम के साथ और एक अदद ऑक्टा कोर प्रोसेसर के साथ जो कि मीडियाटेक की चिप है, दैट इज़ Helio G90T 12 नैनोमीटर की चिप है
जो कि सिग्निफिकेंटली काफ़ी अच्छी है गेमिंग के लिए और ओवरऑल परफॉर्मेंस के लिए। यानी कि आपको फ़ोन में कोई लैग नहीं देखने को मिलता, और 6 GB ऑफ रैम, यानी कि आपकी जो प्रीवियस ऐप्स हैं, इंस्टाग्राम, फेसबुक, गेम्स, व्हाटएवर यू आर डूइंग ऑन द फ़ोन, वो आपकी मेमोरी के अंदर काफ़ी देर तक रहने वाले। सैमसंग की तरह 12 GB रैम नहीं है, लेकिन 6 GB इज़ वे टू मच। iPhone 11 Pro still has the 4 GB ऑफ रैम, तो 6 GB इज़ टू गुड। बैटरी की जहाँ तक बात करते चलें तो ये आपको बड़े इजीली ऑल डे बैटरी लाइफ जो है वो प्रोवाइड करता है। डेफिनेटली Xiaomi ने इसे क्लेम किया है 2 डे बैटरी लाइफ के लिए, लेकिन पाकिस्तान के अंदर जिस तरह से हम लोग चीज़ों को चार्ज करते हैं और जिस तरह से हमारी यूजेज है, जो नेटवर्क के बैंडविड्थ हमें मिल रहे होते हैं, उसके मुताबिक अगर हम फ़ोन को सुबह चार्ज करें और शाम तक उससे यूज़ करते रहें, इंस्टाग्राम, फेसबुक के ऊपर कैमरा यूजेज और अदर स्टफ हम उसके ऊपर करते चले जाएं, सुबह 8 बजे से लेकर रात 8 बजे तक उसकी बैटरी जो थी वो 45 to 40 के राउंड जो थी वो आ चुकी थी। लेकिन इसमें मल्टीपल इमेजेस शामिल हैं, मल्टीपल फोटोग्राफ्स शामिल हैं, इंस्टाग्राम स्टोरीज शामिल हैं, तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इसकी 4500 मिली एम्प्स बैटरी जो है वो कितने अच्छे से कोऑपरेट कर पाती है आपकी यूटिलाइजेशन के साथ। लेकिन अगर आप इससे भी ज़्यादा पावर हंग्री यूज़र हैं जो कि बहुत ज़्यादा बैटरी कंज्यूम करते हैं, फॉर एग्जांपल आप गेम्स खेलते हैं या आप बहुत ज़्यादा फोटोग्राफी या वीडियोस बनाते हैं, तो आपको परेशान होने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये USB Type-C केबल के साथ फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करता है, जो कि इनबॉक्स आप लोगों को मिलती है एक अदद फास्ट चार्जर के साथ। इनबॉक्स जब आप इस फ़ोन को बाय करते हैं तो ये आप लोगों को मिलता है Android 9 Pie के साथ, यानी कि अभी मोस्टली फ़ोन Pie के साथ ही आ रहे हैं। कुछ टाइम में आप लोगों को जो है वो अपडेट मिल जाएगी, तो आप ओवर द वाईफाई OTA आप इसको जो है वो Android 10 के ऊपर अपडेट कर सकते हैं। अब मेनली बात करते चलें इसकी MediaTek G90T चिप और 6 GB ऑफ मेमोरी के साथ ये फ़ोन बना किन लोगों के लिए है। ये बना है डेफिनेटली गेमर्स के लिए। आप लोगों ने मेरा रीसेंट ब्लॉग देखा है, अगर आप लोगों ने नहीं देखा तो मैं उसे टैग कर देता हूँ। मुझे बेसिकली वहाँ बुलाया गया था गेमिंग परफॉर्मेंस शो करने के लिए इस फ़ोन की, और मैं डेफिनेटली कह सकता हूँ कि ये फ़ोन गेमिंग के लिए बहुत बेहतरीन हो सकता है इस प्राइस रेंज के अंदर। यानी कि मुझे वहाँ पे कॉल ऑफ ड्यूटी को जो है वो खेलना था। सबसे पहले मैं उसकी सेटिंग्स में गया हूँ और मैंने इसके ग्राफिक्स को जो है वो मैक्सिमम के ऊपर सेट कर दिया, यानी कि वेरी हाई के ऊपर, एवरीथिंग वाज ऑन, डेप्थ ऑफ फील्ड वाज ऑन, और उसके बाद मैंने वो गेमिंग करनी शुरू की थी एंड देयर वाज ज़ीरो लैग। तो साफ पता लग रहा था कि प्रोसेसर जो है वो अभी अपने पोटेंशियल से काफ़ी नीचे रहते हुए बड़ा इजीली उस गेम को हैंडल कर रहा था, और 6 GB ऑफ रैम वाज हैंडलिंग इट सो नाइसली। जहाँ तक ओवरऑल बात की जाए इसकी आउटर शेप की, तो ये फ्रंट और बैक गोरिल्ला ग्लास के साथ आता है, जबकि अंडर बॉडी जो इसकी सेंटर में मौजूद है वो है प्लास्टिक की। सैमसंग पहले इस तरह से कर चुका है कि जो स्ट्रक्चर है वो उन्होंने प्लास्टिक का रखा था, और वो Xiaomi ने एक दफ़ा दोबारा किया है। एक अदर वेपर चेंबर भी मौजूद है जो कि 12 नैनोमीटर की चिप कूल करने के लिए थोड़ी सी हेल्प आउट ज़रूर करता है। जब आप गेमिंग कर रहे होते हैं तो काफ़ी ज़्यादा पावर ड्रॉ हो रही होती है, तो डेफिनेटली वेपर चेंबर जो है वो थोड़ा सा पार्ट अपना प्ले करता है। 2-3 डिग्री 4 डिग्री आपके फ़ोन की जो टेम्परेचर्स हैं उसको नीचे रखता है। तो जी ये थी मेरी आज की अनबॉक्सिंग वीडियो और टेक्निकल वीडियो। अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी है और मेरे व्लॉग्स आपको अच्छे लगते हैं और जो क्रिएटिव वर्क मैं अपने यूट्यूब चैनल के ऊपर लेके आता हूँ आप लोगों के लिए, तो आप लोगों को अच्छा लगता है तो डेफिनेटली मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताएं, और इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें, बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, और लाइक करें, शेयर करें, और सब्सक्राइब तो कर ही लिया ना आपने। मिलते हैं आप लोगों को अगली वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।